Today is a teacher's day. And Dr. Radhakrishnan's birthday. We consider this day as our teacher's day. Today, on behalf of all of us, we salute to all of our teachers, the Shikha Guru, the Gurudev, and they are the main pillar of the society and the foundation of the society. We salute to all of them. Amra somosto Shikha Gurudev ache, pranam janai, samman janai, shraddha janai, salam janai, tade dirgho jibon kamona kori. তারা খুব ভালো থাকুন, অনেক মানুষ তৈরি করুন, তারাই তো আমাদের গেল অ্যাসেট অফ দিস কান্ট্রি অ্যান্ড গেল অ্যাসেট অফ দ্য ওয়ার্ল্ড অ্যান্ড গেল অ্যাসেট অফ দ্য সোসাইটি। আমাদের সকলকে সমস্ত শিক্ষা দিতে তাদের পরিবার পরিজন, তাদের আত্মীয় স্বজন, তাদের বন্ধু বান্ধব সকলকে আমাদের অনেক অনেক সম্ভাবনা জানাচ্ছি। আজকে টিচার্স ডে প্রোগ্রামে ছাত্রজন শিক্ষা রত্ন হবে পদ্ম চট্টোপাধ্যায় হায়ার এডুকেশন মিনিস্টার এডুকেশন মিনিস্টার ওখানে থাকবে এবং ১৩টা স্কুল সেরা স্কুলের পুরস্কার পাবে। আমি এখনো মনে করি ছোটবেলার সেই দিনগুলো যখন আমি স্কুলে পড়তাম, টিচার ডে আমরা একটা করে ফুল কিনে নিয়ে টিচার ডে দিতাম টু পে আওয়ার রেসপেক্ট এবং টিচাররাও স্টুডেন্টদের জড়িয়ে নিতেন খুব ভালোবাসতেন। আমরা এটা বুঝতে পারি না, ভোলা যায় না কতগুলো জিনিস ডাউন মেমারি লেনে অলওয়েজ ইন্ট্যাক্ট থাকে। আপু পতা হ্যায় কি আমরা যে টিচার্স হতা হ্যায় না, এ আমরা সমাজকে সবসে বড়া চিজ হতা হ্যায়, সবসে বড়া শিক্ষা গুরু হতা হ্যায়, জিসকো হম কবি নেই ভুল সকতে হ্যায়, ওই তো ইনসান তৈয়ার করতে হ্যায়, উনহোনে হামারা ফিউচার তৈয়ার করতে হ্যায়, ফিউচার অফ দ্য সোসাইটি তৈয়ার করতে হ্যায়, শিক্ষা দেতে হয়। দো শিক্ষা লেকর ছোটা সে বড়া হয়কর হর আদমি আচ্ছা সে আচ্ছা জিন্দগি বিতাতে হয়, ইসকো হম কবি নেই ভুল সকতে হ্যায়। হাম আজ টিচার্স ডে মে সপনা মানু কে বাংলা মে জো ইটা কবর জো আমারা আমি জো খেল হুয়া থা আপকো পতা হ্যায় উসমে গোল্ড জিতা আর গোল্ড জিতে আমারা দেশ কা সম্মান বাড়ায়া। উসকো হম পহলে মঙ্গলা কো দিয়া থা গৌতম দেব মেরে কো ইয়াদ দিলায়া 2013 মে। আপনি উনহোনে দেশ কে লিয়ে যে সম্মান দিয়া, হামারা গভর্নমেন্ট গরিব গভর্নমেন্ট হ্যায়, ইতনা বড়া কা গভর্নমেন্ট হাম লোগ নেই হ্যায়, আর হামারা দিক্কত ইয়ে হ্যায় কি হামকো বর্ষ মে 48,000 করোড় রুপিয়া কর্জা মিটানে পড়তে হ্যায়, জো হামারা লেফট ফ্রন্ট গভর্নমেন্ট কা দিয়া হুয়া কর্জা হামকো করনে পড়তা হ্যায়। तब भी मैंने कोशिश किया है हमारा गवर्नमेंट की ओर से 10 लाख रुपया का एक चेक आज अपना गवर्नमेंट को माता जी को दिया, उसके भाई को नौकरी के लिए उसको माता जी मैंने बोला तो मैंने गौतम देव को बोला है उसको टूरिज्म में नौकरी दे देने के लिए, और अगर सपना भी चाहते हैं तो हम भी उसको नौकरी देने के लिए गए हैं। हम और विश्वास को कहेंगे ऐसा स्पोर्ट्स पर्सनालिटी जो है इन लोगों ने एक नया स्पोर्ट्स पॉलिसी भी बनाई जिसको हम मदद कर सकते हैं आने वाला दिन जैसे वो ओलंपिक में जाए और बहुत सारे खेल में भाग ले तो इसको हम जरूर मदद करेंगे। हमारे संविधान में 33 नर्मदे का लड़का भी है जमीन प्रेजेंट है, मैं उनको भी बोलूंगा इसी के लिए कि चाहे 33 नर्मदे हो चाहे एक कौन खिलाड़ी हो ये तो माउंटेन के लिए माउंटेनियर्स का गुरुत्व सबसे ज्यादा होता है। आज दार्जिलिंग का एक गौरव का दिन है कि आप लोगों को जिंदगी भर याद रहेगा कि जहां दार्जिलिंग का जो यूनिवर्सिटी का फाउंडेशन हुआ एक टीचर्स डे में हुआ, इसको हमने नाम रखा दार्जिलिंग हिल यूनिवर्सिटी। और इसमें हम चाहते हैं हमने हायर एजुकेशन मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी को बता दिया, मैं चीफ सेक्रेटरी को भी बता दिया कि एक कैंपस हम तेजी नॉर्वे में नाम नॉर्वे में नाम बुलाएंगे और एक कैंपस हम कंचन जंगल के नाम पे रखेंगे, भानु भोकू जी के नाम पे भी एक कैंपस हम रखेंगे। बिना मेरे को बता रहा था कि एक इंजीनियरिंग कॉलेज पे रखो तो खाली बिल्डिंग और कुछ नहीं, उसको भी एक यूनिवर्सिटी के साथ जोड़ा दे तो उसको जो भी हम यूनिवर्सिटी में कामयाबी करने के लिए कुछ कर सकता है तो आप जरूर इसको देखेंगे।
रहा है, एजुकेशन हब हो रहा है दावरीज में, कालिम्पोंग में एजुकेशन हब हो रहा है, दार्जिलिंग पे एक यूनिवर्सिटी 25 एकड़ जमीन हम लोगों ने दे दिया और जमीन डीएम ने आइडेंटिफाई भी कर दिया है। इसमें एक मोहब्बत है, इसमें एक यूनिवर्सिटी ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट जो है कौन कौन सब्जेक्ट अभी पढ़ाएगा जब शुरू होगा बिल्डिंग बनने का बाद, एक तो ह्यूमैनिटीज रहेगा, एक तो सोशल साइंस रहेगा, एक तो मीडिया रहेगा जैसे जर्नलिज्म कहते हैं, एक तो साइंस रहेगा, इंफॉर्मेशन रहेगा, टेक्नोलॉजी रहेगा और इसका सामने जो है वोकेशनल ट्रेनिंग भी करेगा, टूरिज्म रहेगा, ट्रैवल मैनेजमेंट रहेगा, टी मैनेजमेंट रहेगा, हॉर्टिकल्चर रहेगा, हिमालयन स्टडीज रहेगा और यूनिवर्सिटी आपको सर्टिफिकेट डिप्लोमा भी देंगे वो भी करेंगे। इसका मतलब ये होता है बहुत सारी चीज इसमें हम लोग को जुड़ना है। हमारा सरकार ने 23 नया विश्वविद्यालय बनाया 7 साल में और 9 बन रहा है। इसमें भी देखिए जैसे इधर ने आज किया है टीचर डे में गांधी जी का पार्थिव में हम लोग एक गांधी जी यूनिवर्सिटी भी बना रहे हैं वो मिदनापुर कमलूप में जिधर में आजादी का मूवमेंट हुआ था उधर में वो दूसरा अपना फाउंडेशन हुआ। ऐसे जो नारायणगढ़ डिस्ट्रिक्ट हुआ है जैसे हुगली में भी एक होगा ग्रीन यूनिवर्सिटी, बोलपुर में भी यूनिवर्सिटी नहीं है इसीके लिए विश्वभर यूनिवर्सिटी होगा। ऐसे अलीपुरद्वार में भी एक दिया, अलीपुरद्वार मार्केट को तो मिलेगा, अलीपुरद्वार में भी एक यूनिवर्सिटी आ रहा है। ऐसे हमारा झारखंड जिला में भी एक यूनिवर्सिटी हम लोगों ने प्राइवेट जिला है उसमें भी हम लोगों ने दिया है। तो इसमें काम होगा कि हम लोग एजुकेशन दे पाएगा और लड़का लड़की को बाहर नहीं जाने की जरूरत नहीं है वो लोकानी प्रसिद्ध है। दार्जिलिंग में तो लिखा पढ़ा करने के लिए 100 आदमी आते हैं, कालिम्पोंग में आते थे अभी भी आते हैं, कर्सियांग में आते हैं, तो आपका गौरव का जगह है। बहुत अच्छे एजुकेशन इधर भी मिलते हैं, बहुत सारे विश्वभर का स्टूडेंट है जो दार्जिलिंग में लिखा पढ़ा किया है। मैंने भूटान में किया था तो भूटान का महाराजा मेरे को बोला कि मैंने तो वो ग्राम्स में पढ़ा था, ऐसे भूटान का प्राइम मिनिस्टर भी मेरे को बोला। तो ऐसे बहुत सारे है जो एजुकेशन दार्जिलिंग में हुआ है, नहीं तो कलिपोह में हुआ है, नहीं तो कर्सियांग में हुआ है। आइना में ग्राजी स्टार प्रोग्राम भी हमारा पुलिस ने किया है जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम। दार्जिलिंग का कल्चर भी इतना साउंड है, इतना अच्छा बढ़िया डांस करते हैं, इतना अच्छा बढ़िया गाना बनाते हैं, इतना अच्छा रिदम होता है, इतना अच्छा उसका सुर होता है। तो मैंने शिक्षक के साथ बात कर रहा था जो आने वाला साल में 2019 में हम लोग एक एशिया का जो पार्टी है उसको लेके एक एशियन कल्चरल फेस्टिवल एक दार्जिलिंग में करेंगे कि हम चाहते हैं कि और सारे देश है वो इसमें भाग ले, एशिया का जितना देश है भाग ले, चाहे थाईलैंड हो, चाहे मलेशिया हो, चाहे सिंगापुर हो, चाहे भूटान हो, चाहे नेपाल हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे पाकिस्तान हो, सब भाग ले। लेकिन हम तो चाहेंगे उसमें कॉम्पिटिशन भी हो लेकिन दार्जिलिंग को एक नंबर में आना है। हमको विश्वास है कि आप कर सकते हैं, आपका दार्जिलिंग कालिम्पोंग कर्सियांग का जो कल्चरल जो हेरिटेज है जो आपका संस्कृति है ये आप लोग बहुत बढ़िया से कर सकते हैं, ये मेरे को पूरा विश्वास है वो हम एक करेंगे। ये हमारे आज हमने देखा कि हमने एक छोटा सा प्रोग्राम शुरुआत किया है हमारा कलकत्ता में जिला में पश्चिम बंगाल में हम साइकिल देते हैं फ्री साइकिल 9 10 11 12 9 को देता है जैसे 10 ग्रेड में 12 पावर होते हैं एक साल हम 9 में 11 में 12 को भी दिया था। हम 1 करोड़ 1 करोड़ साइकिल दिया है बिना पैसा भी हमारा स्टूडेंट को। लेकिन दार्जिलिंग में तो साइकिल नहीं चलता अपने लिए लिया है उसका कुछ दिक्कत है तो हम लोगों ने सोचा वो क्यों निकाल जाएगा उसको भी नहीं देगा। तो हम लोगों ने आज से शुरू किया है कि इधर में जो 8000 स्टूडेंट है हमारे गवर्नमेंट का स्कूल का 28000 स्टूडेंट्स सब स्टूडेंट को हम 9 10 11 12 को हम एक एक बैग और एक एक रेन कोट देंगे 8000 स्टूडेंट को। हमने आज शुरू किया, आज सारा स्टूडेंट को हम दे दिया, नेक्स्ट जब हम आएंगे वो 8000 को एक दिन में हम कर देंगे, हम एक साथ में कर देंगे।
तो हमारा स्टूडेंट तो रेनकोट तो दार्जिलिंग में जरूरत होता ही है, आज जो लिखा पढ़ा करते हैं उसका बैग का भी जरूरत होता है, तो साइकिल उसको ना मिले लेकिन रेनकोट बैग तो मिले, कुछ ना कुछ उसको मिलना चाहिए, उसको डिप्राइव तो नहीं होना चाहिए। तो प्रोग्राम भी हम लोगों ने शुरू किया है, वो भी हो जाएगा। हमारा जो बोर्ड का चेयरमैन है, वाइस चेयरमैन है, मेरे को तो एक दिक्कत हुई प्रोग्राम के लिए कि आपका प्रोग्राम का टाइम था 3 बजे, लेकिन कल एक ब्रीच कोड किया जो बिना मेंशन किया था, थैंक यू सो मच। लेकिन मैंने काफी ब्रीच करने के बाद हमने कितना से मॉनिटर किया है, पूरा मैनेजिंग से लेकर हमारा मिनिस्टर लोगों ने सॉल्व कर दिया, पुलिस भी बहुत अच्छा काम किया, लोग लगता है लेकिन थैंक्स गॉड जिसमें जो इंजियो भी थे 4-5 अभी है लेकिन आसम स्टेबल है। एक आदमी अभी तक एक आदमी को डेथ हुआ और 2 आदमी मिसिंग है लेकिन आज सब ठीक है, थैंक गॉड की पहाड़ ने हमारा कंचनजंगा माई ने पहाड़ ने इसको रक्षा किया है, मैं आप लोगों को आभारी हूँ। तो कल हम लोग जाने की कोशिश किया था लेकिन हमारे पास तो दादी का मुसीबत ये है पहाड़ का कि आप जाने चाहते हैं तो भी कम्युनिकेशन तो ऐसा नहीं है, आपको जाने से 3 घंटा लगेगा, फिर शाम को फ्लाइट नहीं मिलता है जो 6 बजे खत्म हो जाता है, तो इसी के लिए बाद में हम लोग कुछ सोचेंगे। लेकिन टॉपिक हम लोगों ने काम किया है, बात यही है कि टॉपिक हमने प्रोग्राम थोड़ा चेंज कर दिया, 3 बजे का प्रोग्राम सुबह में 11 बजे कर दिया। I'm sorry, I apologize to all of you because मैंने आपको दिक्कत किया है या टाइम वहाँ को जाना पड़ेगा, हम इधर से जाके स्पॉट पे जाएंगे, लेकिन हमारा जो लोकल लोग है बहुत काम किया है, एडमिनिस्ट्रेशन काम किया है, 2 घंटा का अंदर में उसको ऊपर में जो बस का गाड़ी था शुरू कर दिया इतना और जान से दिल से किया, मेरे को मिनिस्टर को भी हम हॉस्पिटल में भेज दिया। तो हमारा स्टूडेंट तो रेनकोट तो दार्जिलिंग में जरूरत होता ही है, आज जो लिखा पढ़ा करते हैं उसका बैग का भी जरूरत होता है, तो साइकिल उसको ना मिले लेकिन रेनकोट बैग तो मिले, कुछ ना कुछ उसको मिलना चाहिए, उसको डिप्राइव तो नहीं होना चाहिए। तो प्रोग्राम भी हम लोगों ने शुरू किया है, वो भी हो जाएगा। हमारा जो बोर्ड का चेयरमैन है, वाइस चेयरमैन है, मेरे को तो एक दिक्कत हुई प्रोग्राम के लिए कि आपका प्रोग्राम का टाइम था 3 बजे, लेकिन कल एक ब्रीच कोड किया जो बिना मेंशन किया था, थैंक यू सो मच। लेकिन मैंने काफी ब्रीच करने के बाद हमने कितना से मॉनिटर किया है, पूरा मैनेजिंग से लेकर हमारा मिनिस्टर लोगों ने सॉल्व कर दिया, पुलिस भी बहुत अच्छा काम किया, लोग लगता है लेकिन थैंक्स गॉड जिसमें जो इंजियो भी थे 4-5 अभी है लेकिन आज सब स्टेबल है। एक आदमी अभी तक एक आदमी को डेथ हुआ और 2 आदमी मिसिंग है लेकिन आज सब ठीक है, थैंक गॉड की पहाड़ ने हमारा कंचनजंगा माई ने पहाड़ ने इसको रक्षा किया है, मैं आप लोगों को आभारी हूँ। तो कल हम लोग जाने की कोशिश किया था लेकिन हमारे पास तो दादी का मुसीबत ये है पहाड़ का कि आप जाने चाहते हैं तो भी कम्युनिकेशन तो ऐसा नहीं है, आपको जाने से 3 घंटा लगेगा, फिर शाम को फ्लाइट नहीं मिलता है जो 6 बजे खत्म हो जाता है, तो इसी के लिए बाद में हम लोग कुछ सोचेंगे। लेकिन टॉपिक हम लोगों ने काम किया है, बात यही है कि टॉपिक हमने प्रोग्राम थोड़ा चेंज कर दिया, 3 बजे का प्रोग्राम सुबह में 11 बजे कर दिया। I'm sorry, I apologize to all of you because मैंने आपको दिक्कत किया है या टाइम वहाँ को जाना पड़ेगा, हम इधर से जाके स्पॉट पे जाएंगे, लेकिन हमारा जो लोकल लोग है बहुत काम किया है, एडमिनिस्ट्रेशन काम किया है, 2 घंटा का अंदर में उसको ऊपर में जो बस का गाड़ी था शुरू कर दिया इतना और जान से दिल से किया, मेरे को एक मिनिस्टर को भी हम हॉस्पिटल में भेज दिया, जो काम करना है हम लोगों ने कर दिया। लेकिन क्या होता है कभी मीट के जब इंसिडेंट हुआ 8 को हुआ, आने से टाइम लगता है, जाने से टाइम लगता है, और तो फ्लाइट भी लेंगे तो इतना दूर है, हम कलकत्ता से दार्जिलिंग भी आते हैं तो हमको देखो घर से निकालने पड़ते हैं 2 घंटे पहले, फ्लाइट में आने पड़ता है, बागरोड़ से फिर 3 घंटा हमको गाड़ी में आने पड़ता है, टाइम लग जाता है। दार्जिलिंग तब भी रोहिणी रोड हो गया, दूसरा रास्ता भी हो गया, ऑप्शन ठीक है, लेकिन कालीपुर में तो और से ज्यादा टाइम लगता है। तो तभी पहाड़ तो हमारा पहाड़ है, हमारा दिल है, मोहब्बत है, प्यार है, मैं तपाई हरुलाई मैं तो
थे। लेकिन देखिए दो दिन के लिए आया तो एक दिन पहले ही चला जाता है, तो पहले ही चला जाना पड़ता है, तो क्या करें। लेकिन काम हम लोग एक बढ़िया काम किया है, सबको एक एक मीटिंग करके हम लोग स्पेशल कमेटी बना दिया है, जिसको देखना है कि लॉन्ग टर्म में हम दार्जिलिंग को कैसे अच्छा रख सकते हैं, मिड टर्म में हम लोग कैसे दार्जिलिंग को डेवलपमेंट आगे बढ़ सकते हैं, और लॉन्ग टर्म में क्या कर सकते हैं। इसके लिए मिस्टर राय के नेतृत्व में जीटीए को, जीटीए का भी बिना उसको चीफ एडवाइजर है, वो ऑनिक भी है, वाइस एडवाइजर है, हमारा प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी है, हमारा ऑल द डिपार्टमेंट है, एमएलए है, एमपी है, बोर्ड का चेयरमैन है, इसको लेकर कमेटी बना दिया है। ये लोगों ने मेरे को पास 6 महीने का बाद पूरा रिपोर्ट सबमिट करेंगे, कैसे हम झगड़ा झाटी नहीं करके दार्जिलिंग को हम आगे बढ़ सके, हमारा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो, हमारा लड़का लड़की लोग को नौकरी मिले, होम टूरिज्म बढ़े, टूरिज्म बढ़े, इंडस्ट्री बढ़े, आईटी हो चाहे सॉफ्टवेयर हो, और जगह में दार्जिलिंग का जो पोटेंशियल है इसको आगे बढ़ाना है। जो काम करना है हम लोगों ने कर दिया, लेकिन क्या होता है कभी मीटिंग के लिए जब इंस्टीट हुआ, आपको एक हुआ है, आने से टाइम लगता है, जाने से टाइम लगता है, और तो फ्लाइट भी नहीं मिलता है, इतना दूर है, हम कलकत्ता से दार्जिलिंग भी आते हैं तो हमको देखो घर से निकालने पड़ता है 2 घंटे पहले, फ्लाइट में आने पड़ता है, बागरोड़ से फिर 3 घंटा हमको गाड़ी में आने पड़ता है, टाइम लग जाता है। दार्जिलिंग तो अभी रोहिणी रोड हो गया, दूसरा रास्ता भी हो गया, ऑप्शन ठीक है, लेकिन कालीपुर में तो और से ज्यादा टाइम लगता है। तो तभी पहाड़ तो हमारा पहाड़ है, हमारा दिल है, मोहब्बत है, प्यार है, मैं तपाई हरुलाई मैं गर्छु, मैं तो पहाड़ को ऑलवेज बहुत बहुत प्यार करती है, पहाड़ का सब मेरे को एक हिस्सा है, मैं तो कभी कभी सोचती हूँ कि मेरे को कोई काम नहीं रहने से मैं पहाड़ में आके रहने पसंद करूँ। लेकिन देखिए दो दिन के लिए आया तो एक दिन पहले ही चला जाता है, तो पहले ही चला जाना पड़ता है, तो क्या करें। लेकिन काम हम लोग एक बढ़िया काम किया है, सबको एक एक मीटिंग करके हम लोग स्पेशल कमेटी बना दिया है, जिसको देखना है कि लॉन्ग टर्म में हम दार्जिलिंग को कैसे अच्छा रख सकते हैं, मिड टर्म में हम लोग कैसे दार्जिलिंग को डेवलपमेंट आगे बढ़ सकते हैं, और लॉन्ग टर्म में क्या कर सकते हैं। इसके लिए मिस्टर राय के नेतृत्व में जीटीए को, जीटीए का भी बिना उसको चीफ एडवाइजर है, वो ऑनिक भी है, वाइस एडवाइजर है, हमारा प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी है, हमारा ऑल द डिपार्टमेंट है, एमएलए है, एमपी है, बोर्ड का चेयरमैन है, इसको लेकर कमेटी बना दिया है। ये लोगों ने मेरे को पास 6 महीने का बाद पूरा रिपोर्ट सबमिट करेंगे, कैसे हम झगड़ा झाटी नहीं करके दार्जिलिंग को हम आगे बढ़ सके, हमारा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो, हमारा लड़का लड़की लोग को नौकरी मिले, होम टूरिज्म बढ़े, टूरिज्म बढ़े, इंडस्ट्री बढ़े, आईटी हो चाहे सॉफ्टवेयर हो, और जगह में दार्जिलिंग का जो पोटेंशियल है इसको आगे बढ़ाना है, प्लानिंग बना के आपको आगे बढ़ना है, जो प्लानिंग में आप काम कर सकते हैं। मैं आपको कहेंगे कि आज टीचर्स डे है, टीचर्स डे के अंतर्गत में एक प्रोग्राम आज हम डेडिकेट किया है, आज शिक्षक दिवस एवं शिक्षक दिवस सकल शिक्षक गुरुरा ভালো থাকুন সুস্থ থাকুন, আপনাদের দীর্ঘ জীবন কামনা করি, আপনার সমাজ বলুন, আপনার মানুষ বলুন, ইভেন আমার শিক্ষক গুরুদের সাথে, শিক্ষক গুরুদের সাথে আমার আশার মেয়েরা অনেক কাজ করে, আমার আশির গেছে মেয়েরাও অনেক কাজ করে, আমি তাদের অভিনন্দন জানাবো, তারাও বাড়ি বাড়ি যায়, মেয়েদের সচেতন করে, মেয়েদের অনেক কাজে লাগায়। হ্যাঁ, অনেক বাকে আজ 421 আপনি কো আমি ফরেস্ট রাইট দেবে ডিএম দার্জিলিং ডিএম কালিম্পং जो पहले टाइम, ये पहले टाइम जो आप फॉरेस्ट राइट दे रहा है, फॉरेस्ट राइट पहले आपको मिलेगा, इसके बाद लैंड का कन्वर्शन हो जाएगा, ठीक है। जो झूठा फूटा बोलता है उसको टूटा फटा मारा बात बोलता है, इसको काम करना नहीं आता है, कभी किया ही नहीं, खाली गलत बात कहते हैं, उसको विश्वास मत कर। आज 431 जून को पहले दार्जिलिंग में फॉरेस्ट राइट दे देंगे हम, यानी बाबा